ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬੰਦਿਓ ਪੂਜੋ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਾਰ ਗਏ ਜੋ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬੰਦਿਓ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇਕ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਾਰ ਗਏ ਜੋ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰੀਆਂ ਵਰਗੇ ਸੋਨੇ ਵਰਗੇ ਹੀਰੇ ਪੁੱਤਰ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਚਾਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਤਰਸਣ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਬੁੱਢੇ ਬਾਪੂ ਖੜ੍ਹੇ ਉਡੀਕਣ ਗੱਭਰੂ ਪੁੱਤ ਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬੰਦਿਓ ਪੂਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇਕ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵਾਰ ਗਏ ਜੋ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਜਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲਾਈਨਾਂ ਨੇ ਜੀ ਨੰਦ ਲਾਲ ਨੂਰਪੁਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਔਰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਦੇ ਰਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲਾਈਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸੱਚਾਈ ਛੁਪੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਛੁਪੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਜਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਇਹ ਲਾਈਨਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਸ ਟੋਪਿਕ 'ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡਡ ਹੈ ਕਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਹੋਣੀਆਂ ਪਰ ਜਿਸ ਟੋਪਿਕ 'ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਟੋਪਿਕ ਐਸਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਜਿਹੜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ ਜੀ ਹੋਏ ਨੇ ਅਕਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਦਿਨ 'ਤੇ ਜਾਂ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਹਾੜੇ 'ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਰਹੀਦਾ ਔਰ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਵੀ ਬਣਦਾ ਪਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੀਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਪਰ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਫਿਲਮਾਂ ਇੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜ਼ਰੀਆ ਨੇ ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਲਈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਮੂਵੀ ਆਈ ਸੀਗੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਐਨੀਮੇਟਡ ਸੀਗੀ ਪਰ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਵੱਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਚਾਰ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਅਸਲੀ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੋ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਅਗਰ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ ਜੀ ਦੀ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ ਕਿ ਸਰਦਾਰ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੋਇਆ ਗਿਆ ਸਰਾਭਾ ਫਿਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ 3 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਵੀ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੁਪਰ ਹਿੱਟ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਫਿਲਮ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਯਾਰ ਵੀ ਆਹ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦਾ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮਾਂ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਟਰੈਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਪਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇਣ ਦਾ ਅਤੇ ਉਸੇ ਕੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਾਭਾ ਫਿਲਮ 3 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਆ ਰਹੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਸਰਾਭਾ ਫਿਲਮ ਬਾਰੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕੁਛ ਹੋਰ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਵੀਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਜੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਚੰਗੀ ਜੀ ਆਪ ਨੂੰ ਅਤੇ ਆਪ ਤੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ 'ਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਲੋਕ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆਪਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਵਿਚਾਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਜੀ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹੋ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸਮਿਆਂ 'ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਸਰਾਭਾ ਫਿਲਮ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਈ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੇਲਰ ਅਤੇ ਕੁਛ ਗੀਤ ਵੀ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੇ ਹਿੰਦੀ ਵੀ ਅਤੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਾਲਾ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਫਿਰ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸਰਾਭਾ ਫਿਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਜੀ 3 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ 3 ਨਵੰਬਰ ਨੂੰ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਸਿਨੇਮਾ 'ਚ ਅਤੇ ਇਹ ਫਿਲਮ ਦੇਖਣ ਵੀ ਵਾਲੀ ਸਿਨੇਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਲਾਰਜ ਸਕੇਲ 'ਤੇ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਆ ਵਿਜੂਅਲੀ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇਗੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਅਤੇ ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿ ਸਿਨੇਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਦੇਖ ਕੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠ ਕੋਈ ਸਿਨੇਮੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੁਛ ਵਿਚਾਰ ਵੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝੇ ਕਰੋਗੇ ਵੀ ਇਹ ਫਿਲਮ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕੀ ਇਫੈਕਟ ਹੋਇਆ ਬੱਚਿਆਂ 'ਤੇ ਕੀ ਇਫੈਕਟ ਹੋਇਆ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਜੀ ਵੀ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਅਰਮੁੱਲਾ ਇਤਿਹਾਸ ਆ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰੀਏ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਫਿਲਮ ਮੇਕਰ ਹੈਗਾ ਜੀ ਉਹਦਾ ਧਿਆਨ ਕਮਰਸ਼ਲ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰੀ ਫਿਲਮ ਚੱਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਬਣਾਵਾਂ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਚਾਹੇ ਸਰਾਭਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਟਰੈਕ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸਰਾਭਾ ਦਾ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਸ 'ਤੇ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੜੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਸੀ ਮੇਰੇ ਮਾਈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਰਾਭੇ ਦੇ ਗਦਰ ਲਹਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਿਲਮ ਬਣਾਵਾਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਤੋਂ ਸਟੱਡੀ ਵੀ ਕਰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਮੂਵੀ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਵੀ 19 ਕੀ ਉਮਰ ਸੀ ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਸਰਾਭੇ ਦੀ ਸੀ ਸਾਡੇ 15-16 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ USA ਆਏ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਹੀ ਮੇਰੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਗਦਰ ਲਹਿਰ ਵਾਲਾ ਸਰਾਭੇ ਵਾਲਾ ਅਸੀਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਖੱਤਿਆਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਖੱਤਿਆਂ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ 1913 'ਚ ਆਏ ਸੀ ਇੱਥੇ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹ ਉਦੋਂ ਗਦਰ ਲਹਿਰ ਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਇਨਵੋਲਵ ਵੀ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਾ ਗਦਰ ਲਹਿਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਹਣ ਸਿੰਘ ਪੱਖਣਾ ਬਾਰੇ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ ਬਾਰੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਅਖਬਾਰ ਛਪਦੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਦਰ ਲਹਿਰ ਦੀ ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਬੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਸੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਅਤੇ ਉਹ ਗਾਹਾਂ ਦੇ ਗਾਹਾਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਜੋੜ ਲੱਗਦੇ ਰਹੇ
फिर मैं चांस मिलिया, मैं सैन फ्रांसिस्को बेरी से पढ़ता सगा सैन जोस यूनीवर्सिटी, तो उसे एमरी विल टाउन है छोटा जहा ओकलैंड के नाल ही बजता जी, उत्थे घर से जिद गदर लहर के लास्ट सरवाइविंग सैकटरी ज्ञानी अपने केसर सिंह ढिलों जी रेंदे से उस घर के उत्थे प्रिंटिंग प्रेस पेज जिद अखबार छपती होंगी सी गदर लहर की, तो उस बेसमेंट के प्रिंटिंग प्रेस होर अखबार ओरिजिनल कॉपियां अखबारों दी पई होंगे सी, किताबा फोटोग्राफ बहुत कुछ सी, तो मैं उन्होंने को जाना तो मैं बैठे बैठ के वीकेंड जाकर उन्होंने कहानियां सुनते रहना, तो गांह के गांह थोड़ा इस तरह इंटरस्ट भी बढ़ता रहा, कनैक्शन भी बढ़ता रहा, तो जो फिर मैं इस लाइन च आया एंटरटेनमेंट लाइन के एज एन एक्टर आया, तो मेरे उदों का एक बड़ा ड्रीम से कि मैं एक दिन कोई फिल्म बनावगा जी कि मेरी पैशनेट फिल्म जी मेरी पैशन की फिल्म मेरे दिलों जी रची हुई फिल्म, तो मैं करतार सिंह साहब से बनावा, तो मैंने मौका मिला इन्ने सालों बाद, तो मैं फिर बड़ी मेहनत फिल्म बनाई है, तो बाकी हूँ असी बना के मैं नहीं कहा मैं कले ने बनाई, बहुत अच्छी टीम है जिन्हें बनाई फिल्म मेरे नाल जी, हूँ बेसिकली असी बस अपने पंजाबी ऑडियंस नूं पंजाबी लोगों नूं देती है फिल्म, बाकी उन्होंने हाथ के बिल्कुल जी, एक जिवें कोई इतिहासिक फिल्म बनाउंदे जी बहुत चीज़ों का ध्यान रखना पैंदा है उहदे च, ते फिर बाकी एक तो कुछ एक चीज़ां प्रचलित ने जिहड़ियां आम कोई भी प्रचारक है कोई भी दसण वाला बोलदा वह उन्नी क चीज़ा दसदा जिन्नियां कि मतलब प्रचलित हैगियां जी, इत्थे सीगे जी वो गदर लहर नाल जुड़े सी अखबार कढ़दे सी इदां, पर यह फिल्म दे विच तां बहुत ज़्यादा बरीकी दे नाल इतिहास तक जाना पिया होएगा, फिर वह कित्थों इकट्ठा किया जी इतिहास वगैरह? काफ़ी कुछ पढ़ के भी स्टडी करके भी मैं उन्होंने जगह पर भी गया, बेसिकली हर जगह पर गया जिते कितने गदर लहर का कुछ ना कुछ इस तरह की कोई इवेंट हुई है, जिस तरह जो पहली गदर लहर की पहली मीटिंग हुई है स्टोरिया ओरेगन, ओरेगन स्टेट के छोटा जहा टाउन है पिंड ही है बेसिकली अपने कोस्टल टाउन है, जिते कि हैमंड लंबर मिल से जिते सारे काम कर देंगे से लक्कड़हारा जिते सारे अपने गदरी बाबे काम करते थे सोन सिंह पकड़ा उन्हें वो सारे उत्थे इन्हें पहली मीटिंग हुई थी 1913 के, मैं उत्थे भी गया, उत्थे एक्चुअली एक होर फिल्म शूट की, होर बाकी भी कैलीफोर्निया के शहरों के बेलिंगम मैं खुद आप ही फिल्म शूट करके आया, उत्थे भी गया जिते रेंदे होंगे सके, तो कोशिश की कि मैं ऑथेंटिसिटी दिखावा इस फिल्म जिस तरह होया सब कुछ इस तरह दिखावा, तो बाकी कुछ इमेजिनेशन भी होंगी है बंदा सोचता भी वह बैठ के अगर खाना खाते से किस तरह खाते हो गए वो तुरते से किस तरह तुरते हो गए, एक डायरेक्टर राइटर की इमेजिनेशन होंगी है सोच होंगी है कि उन्होंने बारे थोड़ा बहुत पढ़ के बाकी फिर ये चीज़ा तुम आप जोड़ते हैं जो लिखते हैं जो डायरैक्ट करते हैं फिल्म जी, तो कितनी देर लग गई जी फिल्म बनाने कदों इनू शुरू किया? हाँ जी मैं रिसर्च जिस तरह कर रहा काफ़ी सालों तो लगा हुआ जी रिसर्च करने में, तो बाकी जो स्क्रिप्ट लिखी है उन्होंने भी काफ़ी टाइम लग गया, तो शूटिंग का भी पूरा जे देखा जाए तो लिखना शूट करना पोस्ट प्रोडक्शन साल तो भी उत्ते लगे से इस फिल्म को, बाकी जो शूटिंग के दौरान भी सू प्री प्रोडक्शन जरा होंगे ना जो प्रैपरेशन करते हैं शूटिंग वास्ते उस सू काफ़ी टाइम लगा, उस तरह के सू कपड़े सवाने बनाने पे सारे कुछ सैट्स बनाने पे, लाहौर सेंट्रल जेल के काफ़ी सीन ने वह पूरा सू सैट बनाना पाया, तो इस तरह चीज़ें जानी कि जी कि ज़्यादा जितने टाइम ज़्यादा लगा मेहनत ज़्यादा हुई इतने जी। अच्छा मेन लीड की अगर गल करिए कविराज जी, तो जे जो भी मुंडा लिया करतार सिंह सराभा का वो बिल्कुल ही हूब हू गैटअप कह सकते असी हैं, बिल्कुल हाव भाव भी जोड़े उन्होंने जिदा असी पहला देखा दुख्या है कि उस तरह के बिल्कुल उदा दे इन का की नाम हैगा तो किमें फिर इन्हों लिया जी? हाँ जी ये बड़ी ऑडिशन की बड़े एक्टर्स दियाँ जगतेज सिंह ये एक तो उम्र उन्नी की जिनी कि करतार सिंह साहब की 16, 17, 19 साल की तो उम्र ज करतार सिंह साहब फांसी हो जाती है, तो एक लुक एन जिस तरह मैं इमेजिन करता करतार सिंह साहब दो तीन ही फोटोग्राफ मिलती ने उन्होंने बंदा भी सोच के देखता आप खुद इमेजिन करते कि इस उम्र से किस तरह लगता होगा इस उम्र से किस तरह लगता होगा, तो वह सारा कुछ देख के फिर इस एक्टर असं ऑडिशन किया, फिर लुक टेस्ट किए पगा पगड़ी उन्हें कई डिफरेंट डिफरेंट तरीके बन के कपड़े पा के डिफरेंट डिफरेंट पा के उसकी दाढ़ी देख के भी किस तरह होगी कि इस उम्र से कि होएगी ये सारा कुछ टेस्ट करके फिर उन्होंने फाइनल किया, ये भी सोच के भी रहना बहना किस तरह का गलबात कि करता होगा, मैं मेरी इमेजिनेशन से यह करतार सिंह सराभा बड़ा क्वाइट जहा मुंडा से क्वाइट जरा कि जो बैकग्राउंड जो बैठने वाला जगह क्लास में बैठा पिछले बैठने वाला वो उस तरह का हशार बड़ा बड़े होंगे ना कई क्लास में हशार बड़े होंगे बच्चे पर बहते पिछे ने कि उन्होंने सिर्फ कुछ सीखने का होंगे उन्होंने इन्नी डीप थिंकिंग होंगी उन्होंने, मेरी इमेजिनेशन इस तरह का सी आस्ते आस्ते उभरता इस चीज़ के पिछों,
एक जिस तरह इंग्लिश कहते ही रोड्स लाइक अ लायन चीज़ मैं इस एक्ट से दिसी तो वो फिर बाकी मेहनत भी की उन्होंने काफ़ी वाह जी। तो चंगिया फिल्मां जो आदियां ने तो उन्होंने जिक्र करना सानू बनता है, जिक्र करना भी बनता है तो सपोर्ट करना भी बनती है। असी जितों तक अपना कर सकते जी असी घर घर तक गल पहुँचा सकते हैं। बाकी साढ़े पंजाबियों नूं बेनती है जिद अमेरिका कनेडा दे जां दुनिया के किसी भी कोने च बैठे प्रोग्राम देख रहे हो तो फिल्म का जरूर सहयोग करो। ये आप कई बार सोच लें भी चलो डब्बी तो आ ही जानी है उदों देख लेंगे, नहीं पर जी फिल्म का असल मज़ा तो असल सपोर्ट जे असी कही फिल्म नू तां उह थिएटर दे विच देख जाके ही देखण दे विच हैगी आ। सो जरूर थिएटर दे विच ये फिल्म देखो, यही बार बार बेनती मेरी हैगी आ। कविराज जी जुड़े ने, कविराज जी एक बार फिर स्वागत है जी। गल अगर करिए गाणियां दी कर लैणे शुरू पहला, जदों ये जिहड़ी फिल्म है तुसीं बनाई आ इहदे गाने बाद दे विच ने, पहला ना ही काफ़ी है कि लोगों नू थिएटर तक ले आने वास्ते इस फिल्म का ना ही काफ़ी है पंजाबियों की खास तौर पर गल करिए, पर उदू बाद कोई आम फिल्म आती तो वो गाणियों तो पता लग जाता भी फिल्म भी किहो जी होएगी। थोड़े इस फिल्म के गाणियों की गल करिए तो ये गाने भी लोगों की जुबान के उपर चढ़े हुए ने, लोगों ने पूरा प्रवान किए ने थिएटर के गाने। एक गाने का मैं खास तौर पर जिक्र करना चाहना जो हंसराज हंस का गाना है चलो चलीए देश मां युद्ध करने, वैसे तो सारे डिटेल दस दौ पर ये जरूर दसो ये थोड़ी बोली वक्री है, एक इस गाने का की पिछोकड़ है जी, की इतिहास है एक गाने जी। देखो करतार सिंह सराभा का खुद लिखा हुआ है, ये जो बोल ने उन्हें आप खुद लिखे हुए ने, चलो चलिए देश में युद्ध करने। ये बोली भी कुछ उस स्टाइल की है, उस जिस तरह का वो लिखता सी, उसनों इस थोड़ा जहा एक्सपेंड किया गाने ने जरूर। तो ये देखो ये कितना जोशीला गाना है, किस तरह की सोच सी उदों, मतलब साढ़े 16-17 साल है जो लिखा से, तो उठ के स्टेज पर गाया से, मीटिंग हो रही थी गदर मूवमेंट की, गदर मूवमेंट ऑलरेडी गदर लहर बन चुकी सी ऑलरेडी, तो इन्हों की कुछ तीजी चौथी मीटिंग से भी अगे हम की करिए, अगे की स्टैप करिए, तो उन्हें देखा सारे गल्ला ही करी जाते हैं, कोई कर कुछ नहीं रहा, तो इन उठ के तो लिखा हुआ सी, उठ के इन्हें गाना शुरू करता। फिर उसे काफ़ी लोग इकट्ठे हुए थे, गदर गदर लहर होर भी जो सपोर्टर भी से इस तरह, तो सारे एकदम जोश आ गया सारे कुछ करना पेगा, कलिया गलों ना गल नहीं बननी, कलिया मीटिंगा गल नहीं बननी। जिस तरह अज भी सूँ बड़ी आदत है, मुड़ उड़ के अं मीटिंगा करते रहते हैं, ग्रुप बना लेते हैं, सोसायटियां बना लेते हैं, गलां बातें करके चाह पीड़ी पी के घर चले जाते हैं, पर करते इंटते किसी कुछ नहीं है। वह यो ही इस गाने का लिखने का गाने का कि करिए कुछ एक्शन करिए, एक्शन तो बिना कुछ नहीं होना। वाह जी वाह, और निभाया भाई बहुत सोहना हंसराज जी ने, और एक वक्रा रंग इस गाने का है, और जुबान से मैं भी लंघते वढ़ते जो भी कितने चाहे गड्डी जा रहे हुई है तो गाना जुबान से आपो आम आप मुहारे आ जाता है, चलो चलिए देश में युद्ध करना। असी इस सैगमेंट के एंड में यह गाना जरूर साढ़े दर्शकों को दिखावे, वैसे सब ने देखा होगा पर फिर भी देखने की गल। अच्छा कविराज जी बाकी भी जिहड़े हैगे ने जी संगीत किन्हां दा हैगा, किवें किवें सब बनिया, तो लिखे गीत किन्हां दे हैगे ने, गाए तो जिवें हंसराज हंस दी है, निंजा जी हैगे ने, कम कनवर गरेवाल साहब हैगे ने, होर भी हो सकता है, ये थोड़ी डिटेल दे विच दस दिओ जी संगीत बारे। हाँ जी, जरा निंजा जी ने जो गाया गाना निंजे ने वो भी बहुत चल रहा गाना, बड़ा लोग पसंद कर रहे हैं। तो वो देखो विशाखा सिंह का लिखा हुआ, विशाखा सिंह जी वो जिन्हें कि स्टॉकटन गुरुकर के फाउंडर विशाखा सिंह, ज्वाला सिंह दोनों गदरी बाबे हुए हैं उस वक्त 1912 जो कि गुरुकर भी शुरू किया। उस टाइम तो एक बड़े तकड़े जमींदार से कैलीफोर्निया, जो आप लै तो सकते जमीन तो लीस से लेंदे सके, लीस भी किस तरह हैंडशेक के गोरे के नाल, उदो 300-400 किला जमीन इतने बांधे से उस स्टॉकटन एरिए, काफ़ी पैसा से उन्होंने को, बड़ी मेहनती बंदे से, पर उन्होंने इधर लहर आ गए तो सब कुछ छड़ के चल गए इतों, बड़िया कष्ट उन्हें झलिया बाद लिखा, उन्होंने लिखा हुआ गाना जी। चलो बहुत वधिया जी, बहुत वधिया, अगे हौली हौली सारा होएगा। तो अगली गल कर लीए कविराज जी, आर्टिस्टों की गल करिए, तो आर्टिस्ट भी बहुत वड्डा एक हजूम आर्टिस्टों का इकट्ठा करना पाया, तो कोई आईया कद प्रॉब्लम आ, क्योंकि पंजाब दे विच फिल्मां बहुत बन रही, तो पंजाब की शूटिंग की जो गल करिए तो पंजाब दे विच आर्टिस्टां दा वेल मिलना दा घट ही है, पर तुसी बहुत मेन आर्टिस्ट इहदे विच जिहड़े पंजाबी फिल्मां दे मोहरे चेहरे ने वो तुसी लाए आ, तो सौखिया ही गया जी स्मूथली, कि थोड़ी बहुत कदे अड़चन भी आई पै तो माड़ी मोटी होंदी है। अड़चन आती सी स्कैजूल करने वास्ते, बड़े होना बाकी शूटिंग बड़े बिजी सके, थोड़ी उन्होंने स्कैजूल अगर पिछले करना पैंता सी, अज सकीन कोई सीन जिदा सैट कर लिया भी अज शूट करना है, पर वो उस दिन पहला कहते थे अवेलेबल, उस दिन अवेलेबल नहीं सी, उन्होंने पहली शूटिंग जी थोड़ी डिले हो गई, अगे पिछे हो गई, तो यह मुश्किल आईया,
पर फिर भी असीं लगे रहे, बड़ी मेहनत की, असीं 12-15 घंटे भी शूटिंग की उस टाइम पर। बाकी फिर आर्टिस्ट ने जिन्हें भी आर्टिस्ट कोऑपरेट किया, बड़ा वह भी बड़ी मेहनत न काम किया सारे ने। देखो जी, सारा कुछ ही फिल्म के वधिया है, गाने भी वधिया, आर्टिस्ट भी वधिया, सारा कुछ। पर यह फिल्म जिहड़ी हैगी है, जिन्नी तुसीं मेहनत की है, साडे दर्शकों नूं कल्ले ना करके सराभा दे नाल जरूर इस फिल्म दे विच देखण जाणा चाहिए, थिएटरों के देखण जाणा चाहिए। तो असी कविराज जी अगर गल करिए, तो वर्ल्ड वाइड की आपां जिक्र किया, जो कोई तुहाडे कोल लिस्ट होई अवेलेबल तो मैनू भेज दो, मैं अपने प्रोग्राम के बाद भी दिखा दूंगा। तो उदा दस दौ वर्बली भी वर्ल्ड वाइड तो भाव सारा जिथे भी पंजाबी फिल्म कोई लगती है उत्थे ये फिल्म लगेगी। हाँ जी, देखो फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री होया कि यदि ऑलरेडी कुछ सिनेमा की एडवांस बुकिंग शुरू हो गई है 3 हफ्ते पहले। अच्छा जी, ये कभी भी पंजाबी इंडस्ट्री के ईवन बॉलीवुड की कोई फिल्म भी 3 हफ्ते पहले कभी एडवांस बुकिंग शुरू नहीं, शाहरुख खान की फिल्मों तक 3 हफ्ते पहले नहीं एडवांस बुकिंग शुरू होती, वो हफ्ता 10 दिन पहला कर देंगे। साड़ी फिल्म का नहीं, 3 हफ्ते पहले एडवांस बुकिंग शुरू हुआ, तो यह सू उम्मीद है कि सू मैक्सीम सिनेमे मिलने कि जिन्हें हिस्टरी के पंजाबी फिल्म कभी मिले नहीं अमेरिका से कैनेडा के। इस तरह की रिस्पोंस इस तरह की आ रही है, जो सिनेमा चेन जिस तरह AMC हो गया, रीगल सिनेमा, लैंडमार्क सिनेमा, सिनेमैक्स, सिनेमार्क बड़ा पसंद कर रहे इस फिल्म, तो सपोर्ट भी बड़ा कर रहे हैं। AMC ने तो इस फिल्म के ट्रेलर भी अपनी साइट्स के ला रहे हैं, सारे पोस्टर भी अपनी साइट्स के पाए पाई हुई ने, तो बड़ा बड़ा अच्छा रिस्पोंस। एक एज अ इनू एक एज अ इंटरनेशनल फिल्म कह के ट्रीट कर रहे हैं इस तरीके, टिपिकल पंजाबी फिल्म नहीं, यानी कहते इस इंटरनेशनल फिल्म पंजाबी लोग तो कहते देखेंगे, उन्होंने उम्मीद है कि बियॉन्ड दैट कि पंजाबी नॉन पंजाबी भी देखेंगे इस फिल्म में, यह उम्मीद है सर। वाह जी वाह, बहुत वधिया। तो देख लीए जी गाना, फिर आ जा चलीए देश में युद्ध करने। ये वैसे बोली की गल करिए तो मेरे ख्याल पुआधी बोली ये आ जाती है जी, पंजाब दे विच पुआधी बोली नूं कहिंदे आ, पुआध वाले एरिया दे लोग इस तरह बोलते जिदा दा इस गाने दे विच रंग दिखाया गया। सो फिल्म सारी लिखी भी तुसी आ, ते बाकी डायरैक्ट भी तुसी कीती आ, बहुत वधिया तुहाडा उपराला जी। ये उस तो वड्डी गल ये है कि आपां जिन्नी वारी भी मिले तुहानूं बहुत वारी एक डायरैक्टर तो राइटर तो वड्डे इंसान हो, तुहाडी नेचर भी बहुत वधिया जी, बहुत परमात्मा इस तरह बनाई रखे, बहुत वधिया नेचर है तुहाडे। ब्रदर कश्मीर भाजी धुग्गा साहब वो भी साढ़े बहुत वधिया मित्र ने, साडा बहुत परिवारक साढ़े संबंध ने। करैक्टर तुसीं बहुत बिल्कुल निभाया भी है जी, मुंडे ने बहुत सोहना। तो जिवें असीं ब्लैक प्रेस की गल करिए तो वो भी तुसीं देखो सरताज शुरू आ होया सी, सतिंदर सरताज जदों, तो उन्होंने भी लोग मनते ही नहीं सी, कहिंदे यार एक्टिंग इदा दी एडा वड्डा प्रोजेक्ट कर लूगे, असीं उहदी भी जरूर गल करांगे पर थोड़ी देर बाद। तो हुण असीं इस फिल्म का होर जो जिक्र करिए, एक बार सद्दा पत्र दे दिए, मैं चाहवांगा कि अगले सैगमेंट के असीं वह भी जिक्र कर लीए, तो नाल होर भी थोड़ा बहुत गल्लां जिहड़ियां साडे दर्शक चाहुंदे ने पसंद करने, सवाल उन्हां ज़हन दे विच हुंदे वह भी कर लेंगे। तो असीं सराभा फिल्म का कोई होर कोई जिक्र करना चाहो जी, कोई कौड़ा मिठा तजर्बा साझा करना चाहो? यही जी बस कि इस तरह की फिल्म है कि यह सारे ना सारे परिवार ना बैठ के देखने वाली फिल्म है, इस विचो सीखोगे भी कुछ। मैं ये नहीं कहता कि हमेशा फिल्मा किसी को सिखाने वास्ते बनानियां चाहिए ने, एक्चुअली ये काम एजुकेटर्स का है, हिस्टोरियंस का है सिखाना किसी को। मैं ये कहता कि इस तरह की फिल्म होनी चाहिए कि जिदे विच तुहानूं थोड़ी इंस्पिरेशन मिले, जिस तरह करतार सिंह सराभा इन्हें उन्हें भगत सिंह वर्गियों ऊधम सिंह वर्गियों होर कितने शहीद होए ने साडे अपने देश के, जिन्हें कि आजादी वास्ते लड़े ने, अपनी फ्रीडम वास्ते लड़े ने, इन्हें इंस्पायर किया उन्होंने। इस तरह मेरी होप है, मेरी उम्मीद है, मेरी कोशिश है कि साड़ी फिल्म सराभा उसको लोगों इंस्पायर करेगी कि इस चीज़ के बारे पढ़ो, देखो इधर थोड़ा जहा अपनी नजराना इधर भी लेकर आओ कि साड़ी हिस्टरी किन्नी रिच है, की कुछ किया साढ़े पास जनरेशन ने साढ़े वास्ते, जिहड़ा फ्रीडम असं अज इंजॉय कर रहे हैं बैठ के इन्होंने मुल्कों के इन्हिया कुर्बानियां करके है सारा कुछ जी। बिल्कुल, तो नाल दी नाल एक सवाल मेरे जहन के आया, साढ़े दर्शकों का तो कोई इस नाल कोई बड़ा लेना देना है नहीं, पर जिहड़े इस लाइन के बंदे उन्हां नाल जरूर रिलेटेड होएगा कि डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह का किवें है जी? डिस्ट्रीब्यूशन का कई बार कई अड़चना आ जांदियां ने, क्योंकि असीं देखण दे विच इह आया, चाहे असीं बॉलीवुड की गल कर लईए, चाहे हॉलीवुड भी हो सकदा है, पंजाब की गल कर लईए, तां किते ना किते एक ग्रुप जिहे बने होए ने, जिन्हां च कई बार हुंदा कि नवे बंदे नूं प्रॉब्लम आउंदी है, तुसीं खैर नवे नहीं है, ते डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह सारी आप कर रहे थी? हाँ जी, डिस्ट्रीब्यूशन फिल्म बनानी मैं कहाँगा कि कुछ दर्जे तक फिल्म बनानी सौखी है, हाले फिर भी फिल्म डिस्ट्रीब्यूट करनी बड़ी औखी है जी, स्पैशली साड़ी पंजाबी इंडस्ट्री के विच, क्योंकि इहदे विच दो तीन डिस्ट्रीब्यूटर ने जिहड़े बैठे हुए हैं सारी इंडस्ट्री नूं बेसिकली कंट्रोल करके,
ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਫਿਲਮ ਅਸੀਂ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਖੁਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਆਪਣਾ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਨੈਟਵਰਕ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਖੁਦ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਥਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਦੀਆਂ ਕੰਟਰੀ ਮੇਰੇ ਆਪਣੇ ਮੇਰੇ ਕੰਟੈਕਟ ਸੀ ਮੇਰੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਉਹਦੇ ਥਰੂ ਮੇਰੇ ਮੇਰੀ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਐਜ਼ ਐਨ ਐਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਾਫੀ ਕੰਟੈਕਟ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਇਸ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਵਰਤ ਰਿਹਾ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੇਸ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਹੁਣ ਹੋਪਫੁਲੀ ਜੇਕਰ ਫਿਲਮ ਸਾਡੀ ਚੱਲੇਗੀ ਉਮੀਦ ਬੜੀ ਆ ਆਸ ਬੜੀ ਹੈ ਕਿ ਚੱਲੇਗੀ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰ ਜੀ ਸਰਾਭਾ ਫਿਲਮ ਦੀ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਰਦਾਰ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਵੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖਣੀ ਵੀ ਬਣਦੀ ਆ ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰੈਸ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਡਿਟੇਲ ਦੱਸੋ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਜੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਏ ਸੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਫਿਲਮਾਂ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਵੀ ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਸੀਗਾ ਯਾਰ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਜੀ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਕਿਰਦਾਰ ਨਿਭਾ ਲੈਣਗੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਖੂਬੀ ਨਿਭਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਰਡਿੰਗ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਰ ਤਾਂ ਕਦੇ ਦਿਸਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਹੈਗਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਦਿਓ ਸੁਬਾਨਾ ਆਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਅਜੀਬ ਸੀਗੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਤੇ ਕੀ ਉਹਦਾ ਕੀ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਉਹ ਬਣਾਉਣ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨਸ਼ਾ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਪਹਿਲੇ ਆਪਾਂ ਸਤਿੰਦਰ ਸਰਤਾਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਐਜ਼ ਐਨ ਐਕਟਰ ਕਿ ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹਰੇਕ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਰੋਲ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰਾਭੇ ਦੇ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਰਾਭਾ ਦਾ ਰੋਲ ਮਹਾਰਾਜ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦਾ ਰੋਲ ਆਪਣੇ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਟਰ ਨਾ ਦਿਸੇ ਸਟਾਰ ਨਾ ਦਿਸੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੈਰੇਕਟਰ ਮਾਰੇ ਉਹ ਦਿਸੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰਤਾਜ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਉਸ ਰੋਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੀਇੰਗ ਐਨ ਐਕਟਰ ਮੈਂ ਖੁਦ ਐਕਟਰ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਐਕਟਰ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਕੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਸਮਝ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਰਤਾਜ ਬਹੁਤ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਐਕਟਰ ਹੈ ਬਹੁਤ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਆਰਟਿਸਟ ਹੈ ਸਮਝਦਾ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਹੈ ਮਿਹਨਤ ਬੜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਕੇ ਉਹ ਇੰਨਾ ਵਰਸ਼ਾ ਉਹਨੂੰ ਅੱਛਾ ਉਹਨੇ ਉਸ ਰੋਲ ਨੂੰ ਨਵਾਇਆ ਅਤੇ ਫਿਲਮ ਬੜੀ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕਦਮ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਰਤਾਜ ਇਹ ਰੋਲ ਨੂੰ ਪਲੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰਤਾਜ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂਨ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਐਕਟਰ ਲੈਂਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਗੱਲ ਨਾ ਬਣਦੀ ਇਹ ਸਰਾਭਾ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੋਈ ਨੂਨ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਫੇਸ ਵੱਡਾ ਚਿਹਰਾ ਜੀ ਇਹਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਆ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕਰਕੇ ਫਿਲਮ ਚੱਲ ਜੂ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਗੱਲ ਨਾ ਬਣਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਇਹ ਇਹ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਪਤੇਜ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਸਰਤਾਜ ਨੇ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਫਿਰ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੜਾ ਸਟਾਰ ਕਰਦਾ ਇਸ ਰੋਲ ਨੂੰ ਫਿਰ ਉਹ ਸਟਾਰ ਹੀ ਟੱਪਦਾ ਦਿਸਣਾ ਸੀ ਉਹ ਰੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਟਾਰ ਐਕਟਰ ਸਾਨੂੰ ਸਰਾਭਾ ਨਹੀਂ ਦਿਸਣਾ ਸੀ ਜੀ ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦਿਸਣੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਇਹ ਇਹ ਬੜਾ ਇਹ ਮੈਂ ਬੜਾ ਸੋਚਦਾ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿ ਅਗਰ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਕੈਰੇਕਟਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਲੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਐਕਟਰ ਵੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹ ਉਸ ਉਹ ਆਪਣਾ ਆਪ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਏ ਅਤੇ ਇੱਕ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੈਰੇਕਟਰ ਉਹੀ ਬਣ ਜਾਏ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਇਸ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕਦਮ ਉਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਏ ਉਸ ਕੈਰੇਕਟਰ ਦੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਜਾਏ ਇੱਕਦਮ ਅਤੇ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਲਿਖੀ ਵੀ ਫਿਲਮ ਉਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਸੀਨ ਸ਼ੂਟ ਕੀਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀਨ ਮੰਗਵਾਏ ਸਭ ਕੁਛ ਲਾਈਟਿੰਗ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੋਸਟਿਊਮਸ ਸੈਟਿੰਗ ਜੋ ਕੁਛ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉਹ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨ ਦੀ ਮੈਂ ਬੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਲੈ ਜੀ ਆਪਣੇ ਆਡੀਅੰਸ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕਿ ਉਹ ਲੱਗੇ ਕਿ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਵਿੰਡੋ ਦੇ ਥਰੂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਥਰੂ ਉਸ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਥਰੂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਸਰਾਭੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਫਿਲਮਾਂ 'ਤੇ ਖਰਚਾ ਆਮ ਫਿਲਮਾਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਰੋਮਾਂਟਿਕ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਜਿਹੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦੇਖੀ ਦੋ ਚਾਰ ਗਾਣੇ ਪਾਏ ਅਤੇ ਗੱਲ ਚਲੋ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਹੋ ਗਈ ਚੱਲ ਗਈ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਫਿਲਮਾਂ 'ਤੇ ਖਰਚਾ ਆਮ ਫਿਲਮਾਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਨਾਮ ਚਲੋ ਬਹੁਤ ਬਣਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਮ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਿਆ ਬਲੈਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦਾ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ਲੀ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਹਾਂਜੀ ਫਿਲਮ ਬੜੀ ਚੱਲੀ ਸੀ ਜੀ ਉਹ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਬੜੀ ਚੱਲੀ ਹੈ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੱਕ ਰੈਕੋਰਡ ਹੈ ਉਸ ਫਿਲਮ ਦਾ ਉੱਥੇ 10 ਹਫ਼ਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲੀ ਉੱਥੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਬੜੀ ਚੱਲੀ ਸੀ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਅਤੇ ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੱਲ ਸਕਦੀ ਸੀ ਉਹ ਫਿਲਮ ਉਦੋਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੀਤੀ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਉਹ ਵਿੱਚ ਕਮੀਆਂ ਰਹਿ ਵੀ ਗਈਆਂ ਕਿ ਉਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਉਹਦਾ ਆਡੀਅੰਸ ਉਸ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਉਸ ਆਡੀਅੰਸ ਤੱਕ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਆਡੀਅੰਸ ਨੂੰ ਦੇਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਫਿਲਮ ਅਤੇ ਸਰਾਭੇ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਕਰੇ ਕਿ ਫਿਲਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਐਸੇ ਜੁੜ ਵੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਰਿਸਪਾਂਸ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚੋਂ ਰਿਸਪਾਂਸ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਫਿਲਮ ਦੀ ਆਮ ਸਕੂਲਾਂ ਤੋਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਤੋਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬੈਕਫੀਲਡ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਫਿਲਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਹੈ ਇਹ ਪੰਜਾਬ
कोशिश जी अं कर रहे हो हो रहा है थोड़ा थोड़ा आस्ते आस्ते बढ़ रहे हो सर जी ब्लैक प्रेस तो जिमें जिमें टाइम पैंता गया उमें उमें उपर जाएगी उमें बद लोगों ने देखी हैगी है खैर इस फिल्म ब्लैक प्रेस का बहुत व्डा फायदा होगा तो एक होर सवाल हैगा जी कि आम तौर पर अजक यह हो गया ट्रेंड के होर भाषावान भी नाल फिल्म डब किया जाता तुम ये सराबा फिल्म जी किसी होर भाषा भी डब की हले की नहीं जी पर हूँ आ रहे हैं थोड़े जे मैसेज आ रहे हैं कॉल फोन कॉल भी आए हैं कि हिंदी रिलीज करिए एक दो साउथ इंडियन लैंग्वेज में रिलीज करिए इतने तक इंग्लिश के इंग्लिश जो डब नहीं करा क्योंकि सब टाइटल किया हुआ है तो ये इसलिए अपने लिए पंजाबी रन तो बाद जिन्ना चले चलेगी उस तो बाद हो सकता है आप हिंदी डब करके जो सर्कट है हिंदी सर्कट उस रिलीज़ करा वैसे चलो लंबा प्रोसीजर आ भी अगर कट्ठी भी वर्ल्ड वाइड हिंदी च भी रिलीज़ होंगी नाल नाल ते होर भी ज़्यादा फायदा होना सीगा क्योंकि ऐसी आए ये किसी लैंग्वेज के नाल या किसी स्टेट के नाल नहीं बजी हुई पूरी दुनिया के हर हर कौम हम हर धर्म का बंदा ईवन पाकिस्तान के भी अगर ये फिल्म रिलीज़ होंगी है तो उत्थे भी बहुत जबरदस्त संघारा यदा मिलूगा जी क्योंकि पाकिस्तान हो सकता होएगी रिलीज़ गल चल रही है जल्दी पता चल जाएगा हो सकता हफ्ता शायद लेट हो रिलीज होएगी जरूर लगता जी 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 तो कविराज जी एक निंजे वाला गाना भी मैं बहुत वधिया लगे गाने सारे ही वधिया खैर कनवर गरेवाल साहब वाला भी वधिया 3 नवंबर 2023 फिल्म रिलीज़ होने जा रही है सो सारे जने जरूर देखो अच्छा कविराज जी असी कोई चाहवांगे जे तुसी कोई आने वाले प्रोजेक्टों का जिक्र करना चाहो साडे दर्शकों का हाँ जी एक होर भी फिल्म अपने फाइनल स्टेजेस दे विच पोस्ट प्रोडक्शन दे वो भी जल्दी रिलीज करांगे बेयरफुट वॉरियर्स टाइटल वो इंग्लिश का है पर है वो इंग्लिश और पंजाबी दोनों बनाई सी मैं तो भी जल्दी रिलीज़ होएगी फिल्म फुटबॉल के उत्ते बेस्ड है वो भी मेरी कुछ बैकग्राउंड मेरी स्पोर्ट्स के भी है इस करके मैं स्पोर्ट्स का भी ना बड़ा जाने कि एक जोड़ है फुटबॉल बेस्ड वो भी हिस्टोरिकल परसपैक्टिव है थोड़ा जहा 1948 से साड़ी इंडिया की फुटबॉल की टीम पहली बार एज अ फ्री नेशन आजाद नेशन इंग्लैंड के ओलंपिक लंडन ओलंपिक वह खेलन गए थे तो ना थोड़ी टच कर दी उस इवेंट के ना वो भी इस तो बाद सराबे तो बाद रिलीज़ करेंगे जी तो अगली गल कर लीए तो फिर तुम इतने एलए के सैटल हो जी किसी ने कोई संपर्क करना हो असी तुहाडा नंबर दे सकते हैं कोई गलबात करनी हो इतने स्टूडियो वगैरह मैं पता लग्या बहुत वधिया इतने बनाया हुआ सारा सैटअप किया हुआ हाँ जी अपना स्टूडियो इतने लॉस एंजलिस बड़ी देर तो हॉलीवुड के लागे ही है गन्नाडा हिल्स एरिया इतने पूरा प्रोडक्शन पिछे भी दीदा काम चल रहा होना फिल्मों का शूटिंग स्टेजेस ने प्रोडक्शन पोस्ट प्रोडक्शन का सारा स्टाफ इतने मैं एलए बेस्ड हाँ जी हमेशा इतने काफ़ी देर तो इतनी लॉस एंजलिस हॉलीवुड से जी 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 चलो बहुत वधिया जी सारा ये एक हॉलीवुड का मेरे ख्याल मोस्टली काम जो पोस्ट प्रोडक्शन वगैरह फिर इतों का ही होंदा होना जी हॉलीवुड वगैरह का हाँ जी हाँ बाकी आपने पोस्ट प्रोडक्शन इतने कर किया सारा जी के इंडिया किया ये दा कुछ कम से इंडिया किया अच्छा जी हाँ जी आखिर दे विच थोड़ा जिहा इत्थे कीता जी हाँ क्योंकि उस टाइम पे शूटिंग इंडिया काफ़ी शूटिंग सी इस करके इंडिया ही कर लिया सी कम अच्छा जी तो शूटिंग ज़्यादातर इंडिया तो इतों की अमेरिका की हाँ जी इंडिया कैनेडा तो कुछ इतने की यूएसए अच्छा जी हाँ सारा है तो ये जो असी एक शायद तुम जो इतिहास पढ़िया तो वह जिक्र होगा ये मैं वैसे जानकारी वास्ते पूछना स्टॉकटन गुरु घर है जी साडे गदरी बाबियां दा जिहड़ा इत्थे सब तो पुराना गुरु घर है तो इत्थे भी रहे वह कहा जाता कि इतने जी डेक है वो थले बैठ के जो सेवा देश जी जिंदगी बड़ी औखी गल्लां करनियां ढेर सुखलियां ने उत्थे उन्होंने लिखिया पर गुरु घर का इतिहास दसदा भी वो नहीं आए इतने कोई है हाँ जी गुरु घर 1912 च शुरू हुए हाँ जी हाँ जी 1912 कॉन्सेप्ट शुरू हुआ बेसिकली हाँ जी जी बिल्डिंग 1917 च शायद आई सी पहली बारी हाँ जी वो भी कितने मूव करके घर में लिया के उत्थे लैंदा सी उन्होंने तो उस जगह पर हो सकता है सब जाते हो मिलते हो मैं कोई रैकड नहीं लगा कि उत्थे बैठ के नहीं लिखा कि ये भी किस तरह मीटिंग होंगे सी ये जरूर है कि उस तरह उस समा इस तरह से उदो कि गुरु घर से सारे तुम हिंदू हो या मुसलमान हो या सिख सारे गुरु घर आते गुरु घर आके मिलते मिलते गदर लहर के हर तरह के धर्म वाले लोग से हिंदू भी सी मुसलमान भी सी सिख ज्यादा नंबर से इतने जिमें प्रिंटिंग प्रेस वगैरह पई है जी सारी फिर ये भी वरती है तुम ये फिल्म च हाँ जी जी उ गुरु घर पे ना प्रिंटिंग प्रेस स्टॉकटन वह तो काफ़ी टुट भज गई है वर्किंग कंडीशन नहीं है पर मैं उसी मॉडल उसी तरह की प्रिंटिंग प्रेस लभ ली
जी फिल्म दिखाई है सेम मॉडल है उसी साल की बनी हुई प्रिंटिंग प्रेस है। इस तरह जिस तरह प्लेन एक प्लेन का सीन है जिते कि करतार सिंह सराभा असं कह सकते कि अपने हिंदुस्तान का सब नो पहला पायलट होया जिन्हें कि एक्चुअली प्लेन चलाना सीखा चलाया भी उन्हें तो जो प्लेन का मॉडल भी दिखाया वो सेम मॉडल से जिते उन्हें सीखा उसी साल का बनया हुआ ये सब लंब की चीज़ा शूटिंग इस्तेमाल की। ठीक है जी अखीर पूरी दुनिया में बैठे पंजाबी आप देख रहे हो सारे फिल्म लगेगी ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड इंग्लैंड वगैरह भी यूरोप के सो की सुनेहा अखीर देना चाहते हैं जी फिल्म बारे भी दस दौ तो वैसे भी थोड़े वालों कोई। हाँ जी सुनेहा यही है जी कि मुड़ मुड़ के मैं कहना कि सराभा थोड़े सारे देखने वाली फिल्म है यदा हीरो मैं कहाँगा कि गल् होंगे कि स्टार ये कौन है मैं तो मुड़ मुड़ के कहना यदा स्टार सराभा है करतार सिंह सराभा तुम किसी एक्टर देख जाओ किसी होर चीज करतार सिंह सराभा सराभे देख जाओ सिनेमाघर के 3 नवंबर वर्ल्ड वाइड दुनिया भर के सिनेमा रिलीज़ हो रही है बड़े लार्ज स्केल पर रिलीज़ कर रहे हैं तो प्लीज़ इन देख जाओ इस फिल्म सपोर्ट करो ये थोड़ा थोड़ा बनता भी है इन्ना तो असं जिस करतार सिंह सराभा कहता कि दुनिया सानू साडी कुर्बानियों याद रखेगी असं इन्ना तो कर सकते हैं वो बारे उस वास्ते कि जाके सिनेमाघर उन्होंने देख लीए तो उन्होंने याद कर लीए कि जो कुर्बानियां पुत्र असं भुले नहीं जी। बहुत मेहरबानी जी 3 नवंबर को फिल्म रिलीज़ हो रही है तो 5 नवंबर को युवा सिटी का जो वड्डा नगर कीर्तन है वह भी हो रहा तो उत्थे भी असी जरूर कोशिश करांगे फिल्म की प्रमोशन करन दी कि तां कि उत्थे बहुत लखां लोग आउंदे ने संगत के रूप में तो वह भी जिहड़े उत्थों देख के फिल्म देखने वास्ते जाण। कविराज जी तुहाडा बहुत बहुत धन्नवाद जी बहुत मेहरबानी तो बहुत बहुत साढ़े जस पंजाबी के अदारे वालों भी तो पूरी दुनिया में बैठे पंजाबियों वालों बहुत बहुत फिल्म वास्ते बहुत बहुत शुभकामनावां तो परमात्मा करे जी असी इसे तरह फिर सक्सेस जी वो भी डिस्कस करिए साडे दर्शकों जी। थैंक यू सो मच सत श्री अकाल बहुत मेहरबानी जी बहुत मेहरबानी। कविराज जी साडे नाल जुड़े हुए सीगे फिल्म सराभा बार बार तो मेरे ख्याल कहन की लोड़ है नहीं इतिहास बारे सारे जाणू हो बच्चों जाणू करवाउण की जरूरत हैगी साडे बहुत सारे बच्चों को इस चीज़ का नहीं पता हुंदा असी नगर कीर्तन के भी जाने पर उत्थे उस इतिहास का नहीं पता हुंदा कि भी किस क्यों असी इत्थे आए हैं सो इतिहास ना जोड़ने वास्ते जिहड़े भी लोग इस तरह का उपराला करते हैं जिवें कविराज जी कर रहे हैं तो सानू सारयां नूं उहनां दा साथ देना चाहिए वध चढ़ के ये साथ देना चाहिए साथ यही है तो थिएटर दे विच फिल्म असी देखिए यही उहनां दा साथ है यही उहनां नूं सहयोग हैगा वधिया फिल्मां बनाउण वाले। उम्मीद करता प्रोग्राम तुहानूं अज दा ठीक लग्गिया होगा किसी भी गलबात लई ईमेल कर सकते हो jaggi@justbroadcasting.com जां info@justbroadcasting.com फेसबुक ट्विटर तो इलावा वट्सअप नंबर के नाल दी नाल कविराज जी का भी संपर्क नंबर चाहिए हो तो मेरा सैल नंबर 209-450-3362 कितने भी संपर्क कर सकते हो। अखीर दे सबनूं प्यार भरी सत श्री अकाल खुश रहो रब रखा जीवे पंजाब जीवे पंजाबी नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणे सरबत दा भला।